तो फ्रेंड्स, आज हम खांसी से छुटकारा पाने के लिए कुछ आसान घरेलू नुस्खे को जानेंगे। आशा है कि आपको फायदा अवश्य होगा। नंबर 1, 1 चम्मच शहद में काली मिर्च पीसी हुई मिलाकर पीने से खांसी जल्द दूर होती है। नंबर 2, भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी ठीक होती है। नंबर 3, 1 बड़ा चम्मच अजवाइन के पत्तों का रुपए एवं हल्दी मिलाकर गर्म करें। ठंडा होने पर शहद मिलाकर पीने से खांसी में फायदा होता है। नंबर 4 है 1 चम्मच अदरक के रुपए में 1/4 चम्मच शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर चाट लें, इससे खांसी से राहत मिलती है। नंबर 5 है काली मिर्च, हल्दी का चूर्ण, अडुसा तथा पिपली का काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार लेने से खांसी दूर होती है। नंबर 6 है हींग, काली मिर्च और नागरमोथा को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बना लें। प्रतिदिन भोजन के बाद 2 गोलियों का सेवन करें, खांसी दूर होगी, कफ खुलेगा। नंबर 7, विसर्ग, अदरक सुखाने पर सौंठ कहलाता है। इस सौंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो गुनगुना होने पर दिन में 3 बार करें, तुरंत फायदा होगा। नंबर 8 है पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी पत्ते उबालें। इस पानी को छानकर थोड़ा हल्का गर्म रह जाए तो रात को सोते समय पिएं। सुबह खांसी में असर दिखाई देगा। नियमित सेवन से 7 दिनों के अंदर खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। धन्यवाद। अगले वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।